मिट्टू बेटे, मामा का पर्स क्यों नहीं लेने दे रहे? मामा का पर्स क्यों नहीं लेने दे रहे हो? मामा का पर्स क्यों नहीं लेने दे रहे? क्या वजह है? चलना है मेरे साथ शॉपिंग पे? शॉपिंग पे चलना है तो आ जाओ, चलें। ले लूँ? लाओ पर्स दे दो। आ जाओ, चलें शॉपिंग पे। आ जाओ, आओ चलें शॉपिंग पे। आओ चलें शॉपिंग पे। चलो आओ चलें शॉपिंग पे। क्या तमाशे कर रहे हो? मिठू बेटे, मिठू बेटे, प्यारे मिठू। भाई काटी क्यों कर देते हैं एकदम से मुझे? आओ चलो आओ। अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं करती, नहीं करती, सॉरी। आ जाओ आ जाओ, सॉरी। नहीं करूँगी ऐसे, आई एम सॉरी। आ जाओ बेटा। इसको इसके पास ना आने देना। जान, जान क्या बात है? क्या बात है मेरे बेटे? मेरे बेटे को क्या बात है? हैं जान को क्या बात है? ये लो आपका पर्स है, आप ले लो पर्स और शॉपिंग पे चले जाओ। अपना पर्स लो और शॉपिंग पे जाओ। जाना है आपने? जाओ ले लो और चले जाओ। किधर जा रहे हैं आप? आप किधर जा रहे हैं? जान, जान किधर जा रही है? ले पर्स ले ले पर्स अपना। चले जाएं शॉपिंग पे, शॉपिंग पे जाएं। अब बड़े मज़े आने वाले हैं, अब बड़े मज़े आने वाले हैं।